बैठा कैसा कितना सीधा बन के बैठा। बैठा कैसा साला सुअर के तरियो। चल खड़ा हो। क्या हो गया, क्यों मार रहे हो यार इसे? अरे भाई साहब तुम ही बताओ कल कितनी ठंडी थी। ठंड तो रोज ही पड़ रही है, हाँ पता है, पर मार क्यों रहे हो तुम इसे? तो कल जो मुझे अपने साथ शादी में लिवा गया, मैं साथ इसके चला गया। अच्छा। मैं बोला यार मुझे ठंड लग रही है तो थोड़ी दूर को मोटरसाइकिल तू चला ले। तो इनने मोटरसाइकिल नहीं चलाई। अब मुझे लग गई ठंड, रोज दवाइयाँ खा रहा हूँ। अब देखो कैसे खड़ा, कितना भोला बन के खड़ा। देख लो साले वो कितना एटीट्यूड में खड़ा। तेरी साले पूछ रही हो। ये भगवान क्या जुल्म है।